अस्सलामुअलैकुम। वर्चुअल हेल्थ केयर की जानिब से हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की हमारी इस अहम और मालूमाती वीडियो में हम आपको खांसी का घरेलू इलाज बताएंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और साथ लगे हुए बेल के बटन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको बआसानी मिल जाए। सर्दी के मौसम में अमूमन खुश्क खांसी बढ़ जाती है। खांसी का इलाज बर वक्त कर लिया जाए तो ये बेहतर है। आज हम आपको कुछ ऐसे नुस्खे बताएंगे जिन पर अमल करके आप खांसी से घर बैठे निजात हासिल कर सकते हैं, तो हमारे साथ बने रहें। नुस्खा नंबर 1, दमे के इलाज के लिए नुस्खा खास। अज्जा: प्याज 2 अदद, शहद हम वज़न। बनाने का तरीका: 2 अदद प्याज लें, फिर इनको आग में भून लें। जब प्याज का छिलका जलकर काला स्याह हो जाए तो जले हुए छिलके को उतार लें। प्याज के अंदर वाले हिस्से को बारीक बारीक काट लें, फिर इसमें शहद हम वज़न डालकर मिक्स कर लें। सुबह और शाम के वक्त इस्तेमाल करें। 5 से 6 दिन के इस्तेमाल से छाती में जकड़न और खांसी से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। नुस्खा नंबर 2, अज्जा: 7 दाने काली मिर्च, शहद 1 चम्मच। शहद में काली मिर्च को मिक्स कर लें। सुबह और शाम के वक्त खाएं। चंद दिन के इस्तेमाल से खांसी से आराम मिल जाएगा। नुस्खा नंबर 3, कई तिब्बी तहकीकात से ये बात साबित हो चुकी है कि शहद का इस्तेमाल सीने की जकड़न और खांसी में निहायत ही मुफीद है। अज्जा: नीम गर्म पानी 1 कप, शहद 3 चम्मच। रात के वक्त नीम गर्म पानी में शहद मिलाकर शरबत बना लें। रात को सोने से कबल पी लें। चंद दिन के इस्तेमाल से इंशाल्लाह सीने की जकड़न और खांसी से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अभी के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।